अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू दिस ऑनलाइन लेक्चर सीरीज ऑन डेटा माइनिंग। द कोर्स कोड फॉर दिस कोर्स इज ITEC 4124। द टॉपिक ऑफ आवर टू डेज लेक्चर इज सुपरवाइज्ड लर्निंग। बिफोर गोइंग इनटू द डिटेल्स ऑफ आवर टू डेज लेक्चर, आई वुड लाइक टू लेट यू नो द ओवरऑल डिवीजन ऑफ दिस कोर्स। This data mining course is further divided into five major topics or five parts. The first topic or the first part of this course is obviously the introductory portion, in which we had discussed the basic concepts and techniques used in data mining, as well as we had learned about the types of data sets available and the different types of data pre-processing techniques. After that, we had moved towards the second interesting area in the field of data mining and machine learning, which is association rule mining or frequent pattern mining, in which we had discussed various algorithms and techniques to mine frequent patterns from enormous amount of data sets, in which we had studied a priori algorithm, frequent pattern tree algorithm, and we had discussed various extensions and improvements of the a priori algorithm, as well as we had learned about how can we mine sequential patterns or periodic patterns, or as well as we had learned that how can we mine, you know, spatial temporal or trajectory patterns. So now the third major topic of this data mining course is supervised learning, in which we will discuss different algorithms and techniques that can be used for classification, regression, or prediction problems. The fourth part, which is the unsupervised learning, and the finally the fifth one, which is anomaly detection or deviation detection, which is also known as outlier detection. So our this lecture series is on supervised learning. From 2 days to onward, 4 to 5 weeks or 8 to 10 lectures we will spend on this area of supervised learning, which is very famous and interesting field of study in data mining and machine learning. There are several reference readings for this topic. We have a textbook. The title of the textbook is Data Mining Concepts and Techniques. We will follow the third edition of this book. The writer of this book is Jay Han, which is published in 2011 and published by Morgan Kaufman. The following three chapters are mostly related to this topic. The chapter number one, which is the introduction, this chapter provides the introduction of our this topic of classification, or you can say supervised learning. And the chapter number eight, which provides some basic concepts and algorithms used for classification. And finally, the chapter number 9, which provides advanced methods and algorithms used for classification. This major part of this course of data mining, which is supervised learning, is actually further divided
into the following subtopics. We have lesson 1, in which we will try to cover some basic concepts of classification and supervised learning, and then we will move towards our second lesson on supervised learning, in which we will cover decision trees or decision tree induction, and we will try to cover the one of the famous algorithm of decision trees, which is ID3. And then in the third lesson of this topic, we will cover another important algorithm used for decision trees, which is C4.5, and another algorithm which is CART, or also known as classification and regression trees. We will cover these two algorithms of decision trees in our third lesson on supervised learning. And our fourth lesson on supervised learning, we will try to cover rule-based classifiers. And then we will move towards model evaluation and selection, which will be our fifth lesson on the topic of supervised learning. And in sixth lesson, we will cover Bayes classification methods, or you can say naive-Bayes classification method, which is one of the famous algorithm or method used for classification. In the fourth week, or in the seventh lecture on supervised learning, we will try to cover different techniques that can be used to improve the accuracy or improve the efficiency of the classification models or classifiers. And in the eighth lecture, we will cover K nearest neighbor classifiers, or which is also known as KNN. And at the end, in the fifth week of this topic, we will try to cover artificial neural networks, which is also known as classification by backpropagation, or its short form, which is mostly used, is ANN, artificial neural networks. So let's start with learning and the types of learning. So what is learning and how humans learn? Actually, humans learn from their past experience, or you can say humans learn from observation, or you can say humans learn by some kind of supervision. So agar hum inko one by one discuss kare, to agar hum experiences ki baat kare, to it's obvious ke like aap sab log jante honge ke humans कुछ एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं, उन एक्टिविटीज़ के परफॉर्म करने पे उन्हें कोई रिवार्ड मिलता है, वो रिवार्ड पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है. सो वो पॉजिटिव या नेगेटिव रिवार्ड उनकी लर्निंग में, उनके फ्यूचर एक्टिविटीज़ में बहुत ज़्यादा रोल प्ले कर रहा होता है. लाइक अगर कोई एक्टिविटी परफॉर्म करने से उनको रिवार्ड नेगेटिव मिल रहा है, तो वो नेक्स्ट टाइम उस तरह की एक्टिविटी को परफॉर्म करने से पहले सोचेंगे कि लाइक मैंने प्रीवियस अपने पास्ट में कोई ऐसी एक्टिविटी परफॉर्म की थी तो मेरे साथ कुछ नेगेटिव अकर हुआ था, या मेरा कुछ लॉस हो गया था मेरे साथ. सो वो नेक्स्ट टाइम उस तरह की एक्टिविटी परफॉर्म नहीं करेगा. सो अगर उसे सिमिलर टाइप ऑफ एक्टिविटी के ऊपर कोई पॉजिटिव रिवार्ड मिला पास्ट में, तो वो नेक्स्ट टाइम उस तरह की एक्टिविटी परफॉर्म करेगा कि हाँ, मैंने प्रीवियस सम टाइम बैक अगर मैंने कोई ऐसी एक्टिविटी परफॉर्म की थी तो मुझे उसका कोई बेनिफिट हुआ था. तो उस तरह की एक्टिविटी वो अपने फ्यूचर में परफॉर्म करेगा. लाइक अगर इसकी एग्जांपल हम लोग स्टूडेंट्स से लें, तो स्टूडेंट्स अगर किसी अपने सेमेस्टर में स्टडीज़ के ऊपर इतना ज़्यादा फोकस नहीं करते, तो उनको एट द एंड ऑफ द सेमेस्टर उनके ग्रेड्स भी इतने ज़्यादा अच्छे नहीं आ रहे होते, और नेक्स्ट सेमेस्टर में वो देखते हैं
कि अगर मैंने प्रीवियस सेमेस्टर में स्टडीज़ नहीं की, इतना ज़्यादा फोकस नहीं किया स्टडीज़ पे, तो मेरे ग्रेड्स अच्छे नहीं आए, मुझे रिवार्ड अच्छा नहीं मिला। तो स्टूडेंट नेक्स्ट सेमेस्टर में क्या सोचता है कि मैं इस बार मैं ज़्यादा फोकस करूँगा अपनी स्टडी के ऊपर, ताकि मुझे एट द एंड ऑफ दिस सेमेस्टर मुझे मेरे अच्छे ग्रेड्स आएँ, इन अदर वर्ड्स मुझे रिवार्ड ज़्यादा अच्छा मिले। सो ह्यूमंस अपने एक्सपीरियंस से चीज़ों को लर्न करते हैं। सिमिलरली अगर ऑब्जर्वेशन की बात करें तो ह्यूमंस अपने सराउंडिंग में कुछ एक्टिविटीज़ को होता हुआ देखते हैं, कुछ चीज़ों को होता हुआ देखते हैं, उनको ऑब्जर्व करते हैं, एंड उन अपनी ऑब्जर्वेशन से चीज़ों को अंडरस्टैंड कर रहे होते हैं। और अगर हम लोग सुपरविजन की बात करें, तो सुपरविजन का मतलब क्या है कि देर इज समवन हु सुपरवाइज यू, हु टेल्स यू टू डू समथिंग, हाउ टू डू समथिंग। लाइक अगर आप टीचर की बात करें, तो टीचर आपको सुपरवाइज कर रहा होता है कि आप लोगों ने कैसे चीज़ों को अंडरस्टैंड करना है, कैसे चीज़ों को सीखना है। अगर अपने पेरेंट्स की बात करें, तो टीचर पेरेंट्स की बात करें तो पेरेंट्स अपने चाइल्ड्स को गाइड कर रहे होते हैं कि किस तरह उन्होंने लाइफ के डिफरेंट एक्टिविटीज़ में कैसे चीज़ों को लेकर चलना है। सो इसमें क्या है सुपरविजन, कि आपको कोई बताने वाला होता है। ऑब्जर्वेशन कि आप खुद से चीज़ों को लेकर चलते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, और देन अपने इंटेलिजेंस के अकॉर्डिंग आप लोग उस चीज़ को अंडरस्टैंड करते हैं, लर्न करते हैं कि हाँ मैंने किस तरह चीज़ों को लेकर चलना है। एंड सिमिलरली एक्सपीरियंसेस। सो इसके बाद अगर हम मशीन्स की बात करें, तो मशीन्स के बारे में हमारी क्या राय है? हम लोग यही कहते हैं कि मशीन्स सम टाइप ऑफ इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करती हैं और कुछ पर्टिकुलर टास्क परफॉर्म करती हैं। एक्चुअली वो वही टास्क परफॉर्म करती हैं मशीन्स। मशीन यहाँ पे मशीन्स को बीइंग आईटी स्टूडेंट्स हम लोग यहाँ पे अपने कंप्यूटर की बात कर रहे हैं। मशीन हम कंप्यूटर को जो भी इंस्ट्रक्शंस देते हैं, ह्यूमंस जो इंस्ट्रक्शंस देते हैं जिस चीज़ के लिए उसे इंस्ट्रक्ट करते हैं, सो मशीन्स इन रिटर्न वही एक्टिविटीज़ परफॉर्म करती हैं। क्यों ना हम ऐसी मशीन्स बनाएं जो ना कि हमारी वन बाय वन सिर्फ इंस्ट्रक्शंस को ही फॉलो करें और वही एक्टिविटीज़ परफॉर्म करें जिसके बारे में ह्यूमंस उनको गाइड करते हैं या इंस्ट्रक्ट करते हैं। क्यों ना हम ऐसी मशीन्स बनाएं जो कि ह्यूमंस की तरह खुद से सोचें, खुद से चीज़ों को ऑब्जर्व करें, या अपने एक्सपीरियंस से वो चीज़ों को लर्न करें और अपनी एक्टिविटीज़ को अपने नॉलेज या अपने ट्रेनिंग, अगर हम कह लें मशीन की ट्रेनिंग कह लें, तो अपने उस लर्निंग से चीज़ों को खुद से परफॉर्म करें, ना कि उन्हें वन बाय वन इंस्ट्रक्शंस दी जाएं। उसको हम लोग कहते हैं मशीन लर्निंग। लाइक व्हाट इफ ह्यूमंस कैन ट्रेन द मशीन। सो ह्यूमंस ट्रेन कैसे करेंगे मशीन को? उसके लिए लाइक जैसे ह्यूमंस के लिए एक्सपीरियंसेस हैं, उनकी ऑब्जर्वेशंस हैं, या उनको कोई सुपरवाइज करने वाला होता है, तो मशीन के लिए क्या चीज़ें होंगी जो कि मशीन को इस कैपेबल बनाएगी कि वो चीज़ों को लर्न करे? सो देयर इज डेटा जो कि मशीन के लिए उसका एक्सपीरियंस भी हो सकता है, मशीन के लिए उसका उसकी मशीन के लिए ऑब्जर्वेशंस भी हो सकती हैं, मशीन्स के लिए सुपरविजन भी हो सकती हैं। अपने फ्यूचर लेक्चर्स में हम लोग इसके ऊपर डिटेल में बात करने वाले हैं कि डाटा कैसे मशीन के लिए ऑब्जर्वेशंस हो सकती हैं, या डाटा कैसे मशीन के लिए सुपरविजन का रोल प्ले कर सकता है, या डाटा किस तरह मशीन के लिए उसके पास्ट एक्सपीरियंस का डाटा पास्ट एक्सपीरियंस के तौर पे रोल प्ले कर सकता है। इस कैटेगरी को या इस कॉन्सेप्ट को हम लोग कहते हैं कि मशीन लर्निंग, कि हम ह्यूमंस मशीन्स को इस कैपेबल बनाते हैं कि वो चीज़ों को खुद से लर्न करें एंड खुद से एक्टिविटीज़ परफॉर्म करें, ना कि उन्हें वन बाय वन इंस्ट्रक्शंस दी जाएं और जो इंस्ट्रक्शन दी जाए और मशीन जस्ट वही एक्टिविटी परफॉर्म करें। सो इन दैट सेंस मशीन कोई एक इंटेलिजेंट मशीन नहीं है। क्यों? क्योंकि वो वही एक्टिविटी परफॉर्म कर रही है जिसके बारे में उसे कहा गया है। सो अपने इसी
सीरीज ऑफ लेक्चर जो कि हम सुपरवाइज्ड लर्निंग की बात कर रहे हैं, सो इसमें इसी में आप लोग इस कैपेबल हो जाएंगे कि आप चीज़ों को देखेंगे कि कैसे मशीन खुद से एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर रही है, मशीन खुद से चीज़ों को लर्न कर रही है, और इन रिटर्न फ्यूचर में मशीन खुद इस कैपेबल होती है कि वो कुछ एक्टिविटीज़ खुद से परफॉर्म कर सके। सो उसकी हम एक सिंपल सी एग्जांपल लेते हैं। सपोज पॉल इज अ पर्सन हु लिसन्स टू सॉन्ग्स। पॉल कोई बंदा है, इंसान है जो कि सॉन्ग्स सुनता है और सॉन्ग्स को वो लाइक या डिसलाइक करता है बेस्ड ऑन द बेसिस ऑफ द सॉन्ग्स, लाइक व्हाट इज द टेम्पो ऑफ द सॉन्ग, व्हाट इज द जेनर और जॉनर ऑफ द सॉन्ग, और बेस्ड ऑन द इंटेंसिटी और बेस्ड ऑन द जेंडर ऑफ वॉइस ऑफ द सॉन्ग। पॉल उन सॉन्ग्स को लाइक या डिसलाइक्स करता है बेस्ड ऑन दीज फैक्टर्स। सो फॉर सिंप्लिसिटी हम सिर्फ यहाँ पे दो फैक्टर्स या दो पैरामीटर्स को लेके अपनी इस एग्जाम्पल को थोड़ा अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं कि सपोज हमने एक पैरामीटर टेम्पो ले लिया और दूसरा पैरामीटर हम यूज़ कर रहे हैं इंटेंसिटी। सो टेम्पो हम लोग ले रहे हैं अपने एक्स एक्सिस के ऊपर जो कि रेंजेस फ्रॉम रिलैक्स्ड टू फास्ट, एंड इंटेंसिटी हम पैरामीटर यूज़ कर रहे हैं वाई एक्सिस के ऊपर फ्रॉम लाइट टू सोरिंग। एंड हमारे पास कुछ उसकी लाइक्स और डिसलाइक्स का डाटा हमारे पास पहले से मौजूद है कि पॉल जो है वो इस तरह के सॉन्ग्स को लाइक करता है, लाइक या डिसलाइक करता है। लाइक यहाँ पे जो हमारे पास ये कुछ सेट ऑफ सॉन्ग्स हैं, ये सॉन्ग्स इस टाइप ऑफ सॉन्ग्स को पॉल लाइक नहीं करता। लाइक ऐसे सॉन्ग्स जिनका टेम्पो रिलैक्स्ड और इंटेंसिटी लाइट है, इस तरह के सॉन्ग्स पॉल डिसलाइक करता है। एंड द सॉन्ग्स विद फास्ट टेम्पो एंड सोरिंग इंटेंसिटी, सो इस टाइप ऑफ सॉन्ग्स को पॉल लाइक करता है। सो एक कोई न्यू सॉन्ग है, सो इसके बारे में हम देखना चाहते हैं कि पॉल इस सॉन्ग को लाइक करेगा या डिसलाइक करेगा। सो ये एग्जांपल एक बड़ी सूट करती है आपके, जैसे कि आप YouTube के ऊपर वीडियोस देखते हैं, तो YouTube के ऊपर कोई वीडियो देखते हैं तो नेक्स्ट टाइम आपके YouTube की प्रोफाइल के ऊपर, आपके उस अकाउंट के ऊपर सिमिलर टाइप ऑफ यू नो वीडियोस आपके सामने आ रही होती हैं। सो कैसे उस YouTube के YouTube की जो एप्लीकेशन है वो कैसे इस कैपेबल हो गई कि आपकी इंटरेस्टिंग जो वीडियोज़ हैं उन्हीं को आपके सामने, जो आपका इंटरेस्टिंग कॉन्टेंट है उसी कंटेंट को आपके सामने ला रहा है। सो उस बैकएंड के ऊपर यही आपकी मशीन लर्निंग या डाटा माइनिंग या सुपरवाइज लर्निंग की बात करें, सो यही एल्गोरिदम्स यूट्यूब के बैकएंड पे चल रहे हैं जो कि आपके सामने आपकी इंटरेस्टिंगनेस के अकॉर्डिंग आपके सामने उस तरह का कंटेंट आपके सामने लेके आते हैं। सो अगेन हम अपनी उसी एग्जाम्पल के ऊपर आते हैं कि सॉन्ग ए कोई एक न्यू सॉन्ग है, सो विद जो जिसका टेम्पो फास्ट है एंड उसकी इंटेंसिटी सोरिंग है और वो यहाँ कहीं एग्जिस्ट करता है। सो अगर हम बात करें इस सॉन्ग की, तो हमें चूँकि पहले से पता है पॉल की चॉइसेस का कि पॉल इस तरह की चॉइसेस इस तरह के सॉन्ग्स को लाइक या डिसलाइक्स करता है, सो ये एक क्लियर है कि पॉल जो सॉन्ग ए है इसको लाइक करेगा। क्यों? क्योंकि हमें पॉल की प्रीवियस या पास्ट चॉइसेस का आइडिया है कि पॉल के जो पहले जो सॉन्ग जो वो लाइक लिस्ट में है, सो उसमें हमारे पास इसी तरह के सॉन्ग्स हैं जिसकी मतलब जो सॉन्ग्स फास्ट टेम्पो और सोरिंग इंटेंसिटी में है। सो इसके लिए तो कोई कन्फ्यूजन नहीं है कि ये सॉन्ग भी पॉल लाइक करेगा। सो अगर हमारे पास कोई एक और सॉन्ग है जिसे हम बी सॉन्ग का नाम दे देते हैं, सो एंड बी सॉन्ग उसकी प्रॉपर्टीज़ हैं कि वो उसका टेम्पो भी मीडियम है और उसकी इंटेंसिटी भी मीडियम है और वो समवेयर यहाँ पे कहीं पे वो बिलोंग कर रहा है। सो इसके बारे में बताना
पॉल इस सॉन्ग को लाइक करेगा या डिसलाइक करेगा। सो ये कॉम्प्लिकेटेड टास्क है क्योंकि इसके बारे में हमारे पास कोई क्लियर यू नो इंफॉर्मेशन नहीं है, क्लियर हमारे पास प्रॉपर्टीज़ नहीं है इस सॉन्ग की, जो कि पहले उसके डाटा सेट में या पहले जो पॉल की चॉइसेस हैं। सो इसके बारे में हम लोग कैसे बताएंगे कि ये जो सॉन्ग बी है वो आइदर पॉल लाइक करेगा या डिसलाइक करेगा। सो यहाँ पे रोल प्ले करती है मशीन लर्निंग, जिसे हम नाम देते हैं मशीन लर्निंग का। जब हमारे पास प्रॉपर्टीज़ इतनी क्लियर नहीं होती, लाइक सॉन्ग ए के केस में तो वो सिंपल हम डाटा सेट में जाके उसमें देख सकते हैं कि वो सॉन्ग ए कहाँ लाइक करता है, और ये डेफिनेटली उसकी लाइक लिस्ट में जो सॉन्ग्स पड़े हैं बिल्कुल उनसे मैच कर रहा है। लेकिन जहाँ पे हमारे पास क्लियर कट यू नो कोई डिसीजन लेने के लिए बाउंड्रीज नहीं होती, सो वहाँ पे हमारे पास हम लोग हेल्प लेते हैं मशीन लर्निंग की। सो लाइक कैसे हम लोग इसको उसकी लाइक लिस्ट में लेके जाएंगे या डिसलाइक लिस्ट में लेके कैसे जाएंगे। सो अगर हम इस सॉन्ग बी के अराउंड एक सर्कल ड्रा करें, सो उस सर्कल में आप देख सकते हैं कि चार ऐसे सॉन्ग्स हैं जिनको उसने पॉल लाइक करता है, और एक ऐसा सॉन्ग है जिसको पॉल डिसलाइक करता है। सो यहाँ पे हम लोग कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे मेजॉरिटी वोटिंग का या वोट्स का, कि किस क्लास के वोट्स ज़्यादा हैं, आइदर लाइक्स के वोट्स ज़्यादा हैं या डिसलाइक्स के वोट्स ज़्यादा हैं। सो सिंपली अगर हम यहाँ पे इस सर्कल के अंदर देखें तो हमारे पास लाइक्स के वोट्स ज़्यादा हैं। सो ये सॉन्ग बी कौन सा होगा? डेफिनेटली ये बिलोंग करता है उस क्लास ऑफ सॉन्ग से जो के पॉल लाइक करता है। सो ये एक टाइप ऑफ यू नो मशीन लर्निंग अप्रोच है। सो ये एक्चुअली एक एल्गोरिथम है मशीन लर्निंग के अंदर, जिसे हम लोग के नियरेस्ट नेबर का नाम देते हैं। सो ये एक सिंपल सा एल्गोरिथम है, इसी तरह और बहुत सारे एल्गोरिथम्स हैं मशीन लर्निंग के अंदर। सो इसी तरह इन एल्गोरिथम्स को, इन मशीन लर्निंग एल्गोरिथम्स को डिफरेंट कैटेगरीज में हम लोग डिवाइड करते हैं। सो ये हमारे पास थ्री ब्रॉड कैटेगरीज हैं मशीन लर्निंग एल्गोरिथम्स की या मशीन लर्निंग प्रॉब्लम्स की, जिनमें हमारे पास सुपरवाइज्ड लर्निंग, एंड सेकेंड वन अनसुपरवाइज्ड लर्निंग, एंड और फिर थर्ड वन हमारे पास है री इन्फोर्समेंट लर्निंग। सो इनको वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सो वट इज सुपरवाइज लर्निंग? सुपरवाइज लर्निंग इज सुपरवाइज लर्निंग डिस्क्राइब्स अ क्लास ऑफ प्रॉब्लम दैट इन्वॉल्व्स यूजिंग अ मॉडल टू लर्न अ मैपिंग बिटवीन इनपुट एग्जाम्पल्स एंड द टारगेट वेरिएबल और लेबल्स और यू कैन से आउटपुट। सो मैंने यहां पे कुछ वर्ड्स को हाईलाइट किया है, वन मॉडल, द सेकेंड वन मैपिंग, द थर्ड वन इनपुट एग्जाम्पल्स, एंड द फोर्थ वन इज टारगेट वेरिएबल और टारगेट लेबल और यू कैन से आउटपुट। सो सुपरवाइज लर्निंग या सुपरवाइज लर्निंग एल्गोरिदम या सुपरवाइज लर्निंग जो प्रॉब्लम्स हैं उनमें हम लोग यही चार जो हमने कीवर्ड्स या वर्ड्स को अंडरलाइन किया है, इन्हीं के बारे में ही हम लोग स्टडी करते रहेंगे अपने फ्यूचर आने वाले लेक्चर्स में। सो कैसे? कि हमारे पास कुछ इनपुट एग्जाम्पल्स होती हैं, लाइक मैं उसको रिप्रेजेंट करता हूँ एक्स से, ठीक है? उन जो हमारे पास इनपुट एग्जाम्पल्स हैं उनके अगेंस्ट हमारे पास कोई आउटपुट हमारे पास अवेलेबल होती है, जिसे आपने यहाँ पे नाम दिया हुआ है टारगेट वेरिएबल का या लेबल का। अब उनके बीच में हम लोग मैपिंग करते हैं। मैपिंग हमारा क्या कहलाती है? कोई फंक्शन या मॉडल कह लें कि हम उस इनपुट एग्जाम्पल के ऊपर कोई ऐसा फंक्शन अप्लाई करते हैं जो कि हमारी उस इनपुट को मैप करे हमारी आउटपुट के साथ। ओके, जब वो फंक्शन डिवेलप हो जाता है उसे हम लोग मॉडल का नाम देते हैं या क्लासिफायर का नाम देते हैं, कि ये फंक्शन हमारा ऐसा फंक्शन है जो कि मैप कर रहा है हमारी इनपुट्स को आउटपुट के साथ। मींस ये जो हमारी टारगेट है, ये जो हमारा लेबल है, वो सुपरवाइज कर रहा है हमारे इस फंक्शन को, इस मॉडल को लर्न करने में, कि अगर इस तरह की एग्जाम्पल्स, इस तरह की इनपुट्स आती हैं तो इस तरह की आउटपुट होगी। ओके,
उसकी बेस के ऊपर चीज़ों को लर्न करता है या चीज़ों अपनी वो ट्रेनिंग करता है। ओके, सो एट द एंड हमें मिलता क्या है, हमें एक मॉडल मिलता है या एक फंक्शन मिलता है जो कि हमें उसकी पूरी प्रॉब्लम की मैपिंग वो करता है इनपुट की आउटपुट के साथ। सो अपने फ्यूचर में आने वाले लेक्चर्स में हम इन इसी चीज़ के बारे में बात करेंगे थोड़ा डिटेल के साथ। सो अगेन उसकी बात की गई है, सुपरविजन क्या है, द ट्रेनिंग डाटा और यू कैन से ऑब्जर्वेशंस और मेजरमेंट्स आर अलॉन्ग विद देयर लेबल्स, मीन्स के हमारे पास जो डाटा अवेलेबल होता है उसमें हमारे पास इनपुट सैंपल्स के साथ साथ हमारे पास उसके लेबल्स भी मौजूद होते हैं जो क्या रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, क्लास ऑफ द इनपुट्स, क्लास ऑफ द ऑब्जर्वेशंस, कि वो जो इनपुट सैंपल्स हैं वो किस क्लास के साथ बिलोंग करते हैं, वो जो इनपुट एग्जाम्पल्स हैं या वो जो ऑब्जर्वेशंस हैं वो किस क्लास किस कैटेगरी के साथ वो बिलोंग करते हैं, या इन अदर वर्ड्स कि उन इनपुट एग्जाम्पल्स या ऑब्जर्वेशंस की आउटपुट क्या है, मीन्स कि हमारे पास इनपुट और आउटपुट दोनों अवेलेबल होती हैं और उससे हम अपने मॉडल को क्या करते हैं, लर्न करवाते हैं या उसे ट्रेन करते हैं, उसे बताते हैं, इनपुट्स भी देते हैं और उसे आउटपुट भी बताते हैं कि ये इनपुट है तो उसकी ये आउटपुट होनी चाहिए। अब इन इनपुट आउटपुट की बेसिस के ऊपर अपने पैरामीटर्स को इस तरह एडजस्ट करो कि वो आप इनपुट को आउटपुट के साथ मैप करने के कैपेबल हो जाओ। इसी तरह उन्हें हम मल्टीपल सेट ऑफ इनपुट्स देते हैं या एग्जाम्पल्स देते हैं और साथ में करस्पॉन्डिंग आउटपुट्स भी प्रोवाइड करते हैं और मॉडल उन चीज़ों को आपस में मैप करने की किसी ना किसी तरह कोशिश कर रहा होता है, और एट द एंड उसे मिलता क्या है, एक फंक्शन मिलता है। उस फंक्शन को हम लोग मॉडल का नाम देते हैं या क्लासीफायर का नाम देते हैं या आप उसे क्लासिफिकेशन एल्गोरिथम का नाम देते हैं। सो जब मॉडल लर्न कर जाता है, चीज़ों को सीख लेता है या उसको मैपिंग कर लेता है इन द फॉर्म ऑफ मॉडल या फंक्शन, या आप उसे इक्वेशन भी कह सकते हैं। सो जब मॉडल बन गया, मॉडल ने सीख लिया, मॉडल ने चीज़ों को अंडरस्टैंड कर लिया, सो उसके बाद जब हमारे पास कोई न्यू डाटा आता है तो वो जो न्यू डाटा है तो वो जो हमारा मॉडल जो लर्न कर चुका हुआ है, सो जब हम न्यू डाटा अपने मॉडल को देते हैं तो वो मॉडल हमें उसकी आउटपुट बताता है। अब न्यू डाटा में हमारे पास कोई लेबल नहीं था, कोई क्लास नहीं थी उसकी, लेकिन उसने जो पहले से चीज़ों को सीखा हुआ है उसकी बेस के ऊपर मॉडल क्या कर रहा है, हमारे पास जो नया डाटा आया उसकी आउटपुट हमें बता रहा है। सो इसकी एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे देना चाहूँगा कि लाइक आपके पास सेलफोन सबके पास होंगे, इसमें आपके सेलफोन पे आपके सामने वेदर इंफॉर्मेशन आ रही होती है कि आज का टेम्परेचर 38% है, कल रेन होने के चांसेस इतने हैं, कल रेन होगी या नहीं होगी, कल का टेम्परेचर कितना होगा। सो अगर आप इसको देखें, आपने इस पे कभी फोकस किया कि ये एप्लीकेशन कैसे डेवलप की गई, ये कैसे कल के बारे में प्रडिक्शंस कर रही हैं, कल कैसे किस किन बेसिस के ऊपर ये कल के टेम्परेचर के बारे में, कल के बारिश होने या ना होने के बारे में ये हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रही है। ये सिर्फ इसी बेस के ऊपर कर रही है जैसा कि हम यहाँ पे बात कर चुके हुए हैं कि इनपुट सैंपल्स, इनपुट एग्जाम्पल्स एंड टारगेट वेरिएबल, कि पहले हमने ऐसा मॉडल बना लिया, ऐसा जो यहाँ पे जैसा जो कि हमने यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है एफ, हमने ऐसा फंक्शन बनाया, पहले हमने मॉडल को एप्लीकेशन को डाटा प्रोवाइड किया कि आज का अगर टेम्परेचर इतना हो, आज की ह्यूमिडिटी मीन्स के हवा में नमी इतनी हो, आज विंड स्पीड इस तरह की है और मिनिमम टेम्परेचर इतना है, सनशाइन इतनी है, क्लाउडी डे है या नहीं है, तो रेन होगी या नहीं होगी, हम साथ में मॉडल को आउटपुट भी देते हैं, मतलब इनपुट भी दे रहे हैं और साथ में उसे आउटपुट बता रहे हैं कि अगर टेम्परेचर इतना हो, विंड स्पीड इतनी हो, ह्यूमिडिटी इतनी हो एंड सनशाइन इतनी हो तो रेन होगी या नहीं होगी, साथ में हम आउटपुट भी दे रहे हैं। सिमिलरली नेक्स्ट नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लोग उसे दे रहे हैं कि इतनी रन टेम्परेचर है, इतना सनशाइन है, इतना आपकी क्लाउडी है, इतनी ह्यूमिडिटी है,
तो अगेन आउटपुट क्या होगी, रेन हो गया. सो यहाँ पे वो रेन और डिफरेंट इनपुट पैरामीटर्स के बीच में एक फंक्शन डेवलप करने की कोशिश करता है, और एट द एंड वो चीज़ों को अंडरस्टैंड कर लेता है और एक हमें क्या प्रोवाइड करता है, मॉडल प्रोवाइड करता है, या एल्गोरिदम प्रोवाइड करता है, या आप कह लें एक फंक्शन प्रोवाइड करता है. सो नेक्स्ट, जब हमारे पास टेम्परेचर, अगर हमारे पास सिर्फ टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी एंड सनशाइन की इंफॉर्मेशन है, हमें नहीं पता कि रेन होने वाली है या नहीं होने वाली, तो हम सिर्फ ये इनपुट पैरामीटर्स उससे देते हैं, तो वो हमारा मॉडल हमें कल के बारे में बता रहा होता है कि आया कि कल बारिश या रेन होगी या नहीं होगी. सो आई होप यू हैव अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट ऑफ सुपरवाइज्ड लर्निंग. सो सुपरवाइज लर्निंग की हमारे पास दो टाइप्स हैं, वन इज नाउन एज क्लासिफिकेशन एंड द अदर वन इज रिग्रेशन. सो क्लासिफिकेशन इज सुपरवाइज लर्निंग प्रॉब्लम दैट इन्वॉल्व्स प्रडिक्टिंग अ कैटेगोरिकल क्लास लेबल. ऑन द अदर हैंड, रिग्रेशन इज अ सुपरवाइज लर्निंग प्रॉब्लम दैट इन्वॉल्व्स प्रडिक्टिंग अ न्यूमेरिकल लेबल. सो इसका मतलब क्या है, कैटेगोरिकल मीन्स ये दोनों बिलोंग करती हैं सुपरवाइज लर्निंग से, लेकिन जस्ट डिफरेंस क्या है, आपके टारगेट वेरिएबल क्या है, आपके टारगेट वेरिएबल की वैल्यू क्या है. आया कि आपका टारगेट कैटेगोरिकल वैल्यूज हैं तो उसे हम लोग क्लासिफिकेशन बोलते हैं. अगर आपका टारगेट जो वेरिएबल है उसकी वैल्यूज न्यूमेरिकल हैं या कंटिन्यूस वैल्यूज हैं, तो उस टाइप ऑफ प्रॉब्लम को हम लोग नाम देते हैं रिग्रेशन का. वट एवर द इनपुट पैरामीटर्स आर, जैसे हम लोग बात कर रहे हैं टारगेट वेरिएबल की, अगर आपका टारगेट वेरिएबल कैटेगोरिकल वैल्यूज रखता है तो हम उसे कैटेगराइज करते हैं क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम्स के अंदर. लेकिन अगर आपके टारगेट वेरिएबल के अंदर कंटिन्यूअस वैल्यूज आ रही हैं, तो हम उसे नाम देते हैं रिग्रेशन प्रॉब्लम का. अब इसी को हम अपने प्रीवियस, जो हमने अभी वेदर वाली एग्जाम्पल डिस्कस की, उसी से रिलेट करने की कोशिश करते हैं कि लाइक अगर आपको कहा जाए कि वट इज दी टेम्परेचर फॉर टुमारो, तो यहाँ पे टेम्परेचर क्या है, वो न्यूमेरिक वैल्यूज होती हैं कि 35 डिग्री टेम्परेचर होगा, 40 डिग्री टेम्परेचर जो कि बहुत हाई है, 40 डिग्री टेम्परेचर होगा, 15 डिग्री टेम्परेचर हो सकता है. सो वो क्या है, न्यूमेरिकल वैल्यूज हैं. सो हम कल का टेम्परेचर प्रडिक्ट करना चाह रहे हैं. सो वो बिलोंग करते हैं आपकी रिग्रेशन टाइप ऑफ प्रॉब्लम से. लेकिन अगर मैं यही कहता हूं कि आइदर इट रेन्स और नॉट, कि बारिश होगी या नहीं होगी, सो ये कैटेगरी है, यस और नो, रेन का एक एट्रीब्यूट है जो हमें बता रहा है कि या उसकी वैल्यू यस होगी या नो होगी, तो मीन्स क्या है, वहां पे कोई ना कोई एक कैटेगरी है. तो वो कौन सी टाइप ऑफ प्रॉब्लम है, क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम है वो. ओके, यहाँ पे हमने स्लाइड्स में एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे दी हुई है कि लाइक आपके पास कुछ डाटा सेट है जिसमें आपके पास ईमेल्स का डाटा है, एंड साथ में उनके लेबल्स भी आपके पास मौजूद हैं कि कौन सी ईमेल स्पैम ईमेल है और कौन सी ईमेल नॉट स्पैम है. मीन्स आपके पास ईमेल्स हैं और उनके करस्पॉन्डिंग आपके पास क्या है, उनके लेबल्स हैं. मीन्स कि आपके पास इनपुट्स भी अवेलेबल हैं और आउटपुट्स भी अवेलेबल हैं. उन इनपुट्स आउटपुट्स के देखते हुए आपका मॉडल क्या करता है, आपकी मशीन क्या करती है, लर्न करती है, उनकी मैपिंग करती है, एक फंक्शन या कोई इक्वेशन डिवेलप करती है, और इन द रिजल्ट उसे क्या मिलता है, आपको कोई एल्गोरिदम मिलता है, कोई मॉडल मिलता है. और उस मॉडल को जब फिर न्यू सैंपल्स दिए जाते हैं या न्यू इनपुट दी जाती है जिसमें हमें आउटपुट नहीं मालूम होती, तो वो मॉडल हमें उसकी क्या देता है, आउटपुट प्रोवाइड करता है, कौन सी टाइप ऑफ ईमेल आपकी स्पैम है और कौन सी इनपुट सॉरी ईमेल आपकी नॉट स्पैम. सो आई होप यू हैव अंडरस्टैंड यू हैड अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट ऑफ सुपरवाइज लर्निंग. सो लेट्स मूव टुवर्ड्स अनसुपरवाइज लर्निंग. लाइक जैसे सुपरवाइज लर्निंग में हम लोग बात कर रहे थे कि हमारे पास इनपुट्स के साथ साथ हमारे पास आउटपुट भी अवेलेबल होती है, लेकिन अनसुपरवाइज लर्निंग में हमारे पास इस तरह का कोई आउटपुट वेरिएबल या क्लास लेबल हमारे पास मौजूद नहीं होता. हमारे पास सिर्फ इनपुट्स होती हैं और उनके रिलेशनशिप की बेस के ऊपर हम लोग क्या करते हैं, या मशीन आपकी क्या करती है, कोई फंक्शन एक्सट्रैक्ट या कोई रिलेशनशिप एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करता है. ओके,
मीन्स हमारे पास कोई सुपरविजन नहीं है, कोई आउटपुट अवेलेबल नहीं है, कोई टारगेट, कोई लेबल अवेलेबल नहीं है, बल्कि हमारे पास सिर्फ इनपुट्स हैं और उन इनपुट्स की प्रॉपर्टीज़ या करेक्टरिस्टिक्स की बेस के ऊपर या उनके रिलेशनशिप की बेस के ऊपर हम लोग एक मॉडल डेवलप करते हैं। सो इस टाइप ऑफ प्रॉब्लम को या इस कैटेगरी को हम लोग नाम देते हैं अनसुपरवाइज लर्निंग का। ओके, सो लाइक गिवन अ सेट ऑफ मेजरमेंट्स ऑब्जर्वेशंस विद द एम ऑफ इस्टेब्लिशिंग द एग्जिस्टेंस ऑफ क्लास और क्लस्टर इन द डेटा। अनसुपरवाइज लर्निंग क्या काम करती है कि वो आपके पास जो डेटा सेट्स अवेलेबल है, जो जो इनपुट्स या ऑब्जर्वेशंस हैं, उनको क्लासीफाई, उनको सॉरी ग्रुप्स बनाए या उनकी क्लासेस बनाए बेस्ड ऑन देयर रिलेशनशिप। आपको कोई बताने वाला नहीं है कि इसकी आउटपुट क्या है, इस एग्जाम्पल की आउटपुट क्या है, इस एग्जाम्पल की आउटपुट क्या है, ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, बल्कि हमारे पास जस्ट ऑब्जर्वेशंस हैं। सो उन ऑब्जर्वेशंस की बेस के ऊपर हम लोग उनको, उनकी करेक्टरिस्टिक्स की बेस के ऊपर हम लोग क्या काम करते हैं, उनको क्लस्टर्स में डिवाइड करते हैं। लाइक एक तरह की चीज़ें एक क्लस्टर में आ जाएंगी जो आपस में मिलती जुलती हैं, दूसरी तरह की जो ऑब्जेक्ट्स हैं जो जिनकी प्रॉपर्टीज आपस में मिलती हैं, वो दूसरे क्लस्टर के अंदर हम लोग उसे प्लेस कर देंगे। सो इसकी एग्जाम्पल क्या हो सकती है, सपोज कि हमारे पास एक डाटा सेट अवेलेबल है जिसमें कुछ प्लेयर्स के नाम हैं, उनका स्कोर्स, उनका वो कितना उनका स्कोर है और उनकी कितनी उन्होंने विकेट्स, उन्होंने विकेट्स कितनी उनकी। सो ये एक डाटा सेट हमारे पास है, इसमें कोई हमारे पास आउटपुट नहीं है, हमारे पास सिर्फ ये इनपुट्स हैं जिसमें हम तीन एट्रीब्यूट्स हैं, जिसमें प्लेयर का नाम है, दूसरा एट्रीब्यूट है जिसमें उसका स्कोर है, तीसरा एट्रीब्यूट है जिसमें हमारे पास उसका विकेट्स की इन्फॉर्मेशन है। ओके, सो ये डाटा जब हम लोग मशीन को प्रोवाइड करते हैं तो मशीन क्या काम करती है, लाइक ये एक डाटा सेट है, कुछ प्लेयर्स हैं, उनके ये इतना स्कोर और रन्स और इतनी उनकी विकेट्स हैं, कुछ प्लेयर्स हैं उनके इतने रन्स हैं और इतनी उनकी विकेट्स हैं। सो ये एक डाटा सेट है, इसी डाटा सेट को हमने जस्ट इन ऑर्डर टू इलस्ट्रेट दिस बाय डायग्राम, सो इसी को हमने प्लॉट कर लिया एक एक्स वाई एक्सिस के ऊपर। सो इसको अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे हमारे पास ये जो ऑब्जेक्ट्स हैं, ये जो प्लेयर्स हैं, इनकी प्रॉपर्टीज़ या इनकी जो मेजरमेंट्स हैं या इनकी जो करेक्टरिस्टिक्स हैं वो आपस में मिलती जुलती हैं, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख भी सकते हैं कि ये ऐसी क्लास है जो कि जिनके स्कोर बहुत ज़्यादा हैं एज़ कम्पेयर टू देयर विकेट्स। सो ये डेफिनेटली कोई ना कोई यू नो बैट्समैन की क्लास है, ये सारे प्लेयर्स कौन से होंगे, कोई बैट्समैन होंगे। ऑन दी अदर हैंड जब हम बात करें इन प्लेयर्स की, तो ये भी आपस में मिलते हैं, इनकी प्रॉपर्टीज़ एक दूसरे से मिलती जुलती हैं, लाइक इस प्लेयर का स्कोर और इस प्लेयर का स्कोर एज़ कम्पेयर टू करीब है, और इनकी विकेट्स की जो इन्फॉर्मेशन है वो भी करीब करीब है। जबकि अगर इस प्लेयर की इस प्लेयर के साथ बात करें तो ये टोटली डिफरेंट है। सो डेफिनेटली ये डिफरेंट ग्रुप्स में बिलोंग करते हैं। सो यहाँ से क्या पता चला हमें कि ये एक अलहदा क्लस्टर है और ये एक न्यू क्लस्टर है, और इस क्लस्टर के अंदर जो प्लेयर्स हैं या जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो सिमिलर हैं एज कंपेयर टू द ऑब्जेक्ट्स इन द अदर क्लस्टर। सिमिलरली जो इस क्लस्टर में जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो एक दूसरे से तो सिमिलर हैं, लेकिन दूसरे क्लस्टर में जो ऑब्जेक्ट्स मौजूद हैं उनसे डिफरेंट हैं। सो इस तरह की टाइप ऑफ लर्निंग को हम लोग अनसुपरवाइज्ड लर्निंग का नाम देते हैं। मतलब इन शॉर्ट अगर हम बात करें तो जो एल्गोरिथम है वो अपने आप से चीज़ों के बीच में जो रिलेशनशिप है उन रिलेशनशिप की बेस के ऊपर चीज़ों को क्लस्टर्स के अंदर प्लेस करता है, आइदर को चीज़ों को एक ही क्लस्टर में अंदर प्लेस करता है उनकी सिमिलैरिटीज़ के बेस के ऊपर, या चीज़ों को डिफरेंट क्लस्टर्स में प्लेस करता है बेस्ड ऑन देयर डिसिमिलैरिटी। सो ये क्लस्टर हम लोग नाम दे देते हैं, लाइक इनका स्कोर ज़्यादा है, इनके रन्स ज़्यादा हैं, सो वो डेफिनेटली कोई ना कोई बैट्समैन की क्लास होगी, और ये जो प्लेयर्स हैं इनकी विकेट्स ज़्यादा हैं एज़ कम्पेयर टू देयर रन्स, सो ये डेफिनेटली ये जो प्लेयर्स हैं ये क्लास ऑफ बॉलर्स से बिलोंग करते हैं। एंड द थर्ड वन इज रीइंफोर्समेंट लर्निंग। रीइंफोर्समेंट लर्निंग को अगर हम नाम दें लर्निंग फ्रॉम मिस्टेक्स तो वो भी रॉन्ग नहीं होगा, क्योंकि ये जो एल्गोरिथम्स हैं या रीइंफोर्समेंट लर्निंग ये अपनी मिस्टेक्स से लर्न करते हैं।
जैसे हमने ह्यूमंस की स्टूडेंट्स की बात की थी कि स्टूडेंट्स एक सेमेस्टर में इतना ज़्यादा स्टडी पे फोकस नहीं करते और जब उनके मार्क्स कम आते हैं, उनको रिवार्ड अच्छा नहीं मिलता, तो वो क्या करते हैं, नेक्स्ट सेमेस्टर में वो इस कैपेबल हो जाते हैं कि वो समझ आते हैं कि हाँ, मैंने पिछले सेमेस्टर में ज़्यादा स्टडी पे फोकस नहीं किया तो मेरे मार्क्स भी अच्छे नहीं आए, मेरे ग्रेड्स भी अच्छे नहीं आए, तो हाँ, इस सेमेस्टर में मुझे क्या करना है, ज़्यादा स्टडी करनी है ताकि मेरे ग्रेड्स अच्छे आ सकें, ताकि मैं अपने इम्प्रूव कर सकूँ। सो ये टाइप ऑफ लर्निंग कहलाती है री इन्फोर्समेंट लर्निंग। माई मीन्स री इन्फोर्समेंट लर्निंग डिस्क्राइब अ क्लास ऑफ प्रॉब्लम्स वेयर एन एजेंट operates in an environment and must learn to operate using feedback। यहाँ पर मैंने तीन three words highlight किए, one is agent, another one is environment and the third one is feedback। So इनको relate कैसे करना है कि agent क्या काम करता है, agent like अगर हम humans की बात करें, हम student की जैसे हम बात कर रहे थे, तो humans कुछ अपने एनवायरनमेंट में कुछ एक्टिविटीज़ परफॉर्म करता है, उन एक्टिविटीज़ के परफॉर्म करने पे उसे कुछ फीडबैक मिलता है। फीडबैक का मतलब क्या है, उसे कुछ रिवार्ड मिलता है। लाइक अगर हम लोग जैसे अभी स्टूडेंट की बात कर रहे थे, उसका स्टूडेंट को फीडबैक क्या मिला एट द एंड ऑफ सेमेस्टर, हम स्टार्ट से इसको स्टार्ट करते हैं। लाइक एजेंट, अगर हम स्टूडेंट की बात करें, स्टूडेंट हमारा एक एजेंट है, उसने स्टडी पे फोकस नहीं किया, एनवायरनमेंट क्या था, उसका सेमेस्टर था, उसने स्टडी पे फोकस नहीं किया, और एट द एंड उसे रिवार्ड क्या मिला, उसे फीडबैक क्या मिला, उसके ग्रेड्स, उसको टीचर ने जब उसका पेपर इवेल्युएट किया, उसमें उसने इतना ख़ास कुछ लिखा नहीं हुआ था, उसने आंसर्स के क्वेश्चंस अच्छे से नहीं दिए थे, तो उसने टीचर ने क्या काम किया, उसको अच्छे ग्रेड्स नहीं दिए एज़ कम्पेयर टू दो स्टूडेंट्स जिन्होंने पेपर में बहुत अच्छा चीज़ों को एक्सप्लेन किया, उनके ग्रेड्स अच्छे आए एट द एंड ऑफ द सेमेस्टर। सो फीडबैक, जिन स्टूडेंट्स ने अच्छा परफॉर्म किया, स्टडी पे ज़्यादा फोकस किया, पेपर में अच्छा आंसर्स किए, उनको फीडबैक क्या मिला, पॉजिटिव फीडबैक मिला, और जिनको जिन्होंने अच्छा परफॉर्म नहीं किया एग्जाम्स में, स्टडी में ज़्यादा फोकस नहीं किया, उनको फीडबैक क्या मिल रहा है, नेगेटिव फीडबैक मिल रहा है। सो जिनको नेगेटिव फीडबैक मिला है, तो अब एजेंट क्या काम करेगा, स्टूडेंट क्या काम करेगा, नेक्स्ट सेमेस्टर में क्या काम करेगा, कि उसने जिस तरह की एक्टिविटीज़ प्रीवियस सेमेस्टर में की हैं, उस तरह की एक्टिविटीज़ परफॉर्म नहीं करनी चाहिए, मुझे अपनी एक्टिविटीज़ को स्टडीज़ के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है ताकि मेरे ग्रेड्स अच्छे आ सके। सो इसीलिए इसे इस टाइप ऑफ लर्निंग को हम लोग नाम देते हैं लर्निंग फ्रॉम मिस्टेक्स। ओके, सो इसकी एग्जाम्पल क्या है, आपने एल्गोरिदम को, आपने मशीन को एक इमेज प्रोवाइड किया, और आप चाहते हैं कि आपकी मशीन बताए कि ये इमेज किस चीज़ का है। सो सपोज उसने आपकी मशीन ने बताया कि ये एक कैट का इमेज है। सो क्योंकि ये रॉन्ग प्रेडिक्ट कर रहा है, गलत ये चीज़ बता रहा है, सो हमने क्या किया, उसे फीडबैक दिया कि उसे पनिश किया। पनिशमेंट क्या, स्टूडेंट्स की पनिशमेंट क्या होती है स्कूल्स में, कि वो अच्छा काम नहीं करते, टीचर उनको पनिशमेंट देता है। सो एल्गोरिदम की पनिशमेंट क्या है, आपकी मशीन की पनिशमेंट क्या है, कि आप उनका स्कोर कम कर देते हैं। उसने गलत प्रेडिक्शन की, उसने कोई गलती की, तो आप उसके जो उसका स्कोर है उसमें से 5 पॉइंट्स आपने माइनस कर दिए। अगर वो सही प्रेडिक्ट कर रहा है, तो आप उसे 10 पॉइंट्स दे रहे हैं, उसके स्कोर में 10 पॉइंट्स ऐड कर रहे हैं। सो ये टाइप ऑफ फीडबैक कहलाता है इन द इन मशीन्स। सो अगर उसने रॉन्ग प्रेडिक्शन किया है, तो आपने क्या काम किया, उसके स्कोर्स में से 5 पॉइंट्स कम कर दिए। अब एल्गोरिदम को पता चल गया कि हाँ, मैंने गलती की है, मैंने मिस्टेक किया है, जिसकी वजह से मेरे स्कोर्स को माइनस किया जा रहा है। सो इस तरह वो कंप्यूटर क्या काम करेगा, मशीन क्या काम करेगी, आपका एल्गोरिदम री इन्फोर्समेंट लर्निंग जो है उसमें क्या काम करता है एल्गोरिदम, आपका अपनी जो एक्शंस हैं उनको इम्प्रूव करने की कोशिश करता है। सो नेक्स्ट टाइम यही इमेज दिया जाएगा, तो वो इसको कैट प्रडिक्ट नहीं करेगा, वो माइट भी इसे डॉग प्रडिक्ट करे या कोई और प्रडिक्ट करे। अगर वो सही प्रडिक्ट करेगा, तो उसे फीडबैक पॉजिटिव मिलेगा, अगर वो अगेन रॉन्ग प्रडिक्ट करेगा, तो उसे अगेन नेगेटिव फीडबैक मिलेगा, मीन्स कि उसके स्कोर्स में से पॉइंट्स को अगेन डिटेक्ट कर लिया जाएगा। सो इस तरह से मॉडल
आपका इसे बोलते हैं री इन्फोर्समेंट लर्निंग, कि उसको इन्फोर्स किया जाता है कि वो चीज़ों को सही प्रडिक्ट करे, सही से अंडरस्टैंड करे, सही से लर्न करे। सो जब मॉडल आपका लर्न कर जाता है तो देन कोई भी टाइप ऑफ उस एनिमल का, उस डॉग का आप इमेज देंगे तो मॉडल आपका उसको एक्यूरेटली प्रडिक्ट करेगा। सो ये कहलाती है री इन्फोर्समेंट लर्निंग, जिसे हम लर्निंग फ्रॉम मिस्टेक्स भी बोलते हैं या लर्निंग थ्रू फीडबैक भी बोलते हैं। सो आज तक का लेक्चर हमारा इतना ही था। सो एट द एंड ऑफ दिस लेक्चर आपके लिए एक छोटा सा क्विज है, और इसमें स्नैरियो वन हमारे पास है कि आप फेसबुक तो आप सब लोग यूज़ करते होंगे। सो आप फेसबुक के ऊपर कोई इमेज अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग कोई अपलोड करते हैं जिसमें आपके फ्रेंड्स भी ऐड हैं उस इमेज में। सो जब आप वो अपलोड करते हैं तो आपने देखा होगा कि फेसबुक आपको बता रहा होता है कि आप अपने इस दोस्त को भी टैग करें, इस दोस्त को भी टैग करें, जो कि उस इमेज में, उस पिक्चर में मौजूद होते हैं। सो फेसबुक ये कैसे अंडरस्टैंड करता है कि ये इमेज इन पर्सन्स को भी, इस फेसबुक इस यूज़र को भी टैग करनी चाहिए। सो ये कौन सी टाइप ऑफ लर्निंग है, कौन सा एल्गोरिदम फेसबुक के इस एप्लीकेशन के लिए रन कर रहा है। सो सेकंड स्नैरियो हमारे पास है नेटफ्लिक्स मूवी रिकमेंडेशन, और यू कैन से यूट्यूब वीडियो रिकमेंडर। क्या आप यूट्यूब के ऊपर वीडियोस देखते हैं या नेटफ्लिक्स के ऊपर कुछ मूवीज़ या वीडियोस देखते हैं? सो नेक्स्ट टाइम नेटफ्लिक्स का या यूट्यूब का जो एप्लीकेशन है वो आपको सिमिलर टाइप ऑफ वीडियोस या मूवीज़ आपको रिकमेंड कर रहा होता है कि आप ये वीडियो आपकी उस प्रोफाइल के ऊपर आ रही होती हैं। सो इस एक्टिविटी के लिए नेटफ्लिक्स या यूट्यूब के बैकएंड के ऊपर कौन सी टाइप ऑफ लर्निंग एल्गोरिथम्स यूज़ हो रहे हैं? सिमिलरली फॉर देर इज़ एन थर्ड स्नैरियो विच इज़ ई मेल स्पैम फिल्टरिंग, लाइक गूगल जी मेल, याहू मेल या हॉट मेल या किसी भी बात करें तो आप देखते हैं कि आपके ई मेल के अंदर इनबॉक्स का फोल्डर होता है, स्पैम फोल्डर होता है, सेंट का फोल्डर होता है, एंड सिमिलरली ट्रैश फोल्डर होता है। सो आपको कोई न्यू ई मेल्स आती हैं वो आपके इनबॉक्स में आ रही होती हैं, और कुछ ई मेल्स आपके इनबॉक्स फोल्डर के अंदर नहीं आती बल्कि वो स्पैम फोल्डर के अंदर जा रही होती हैं। सो आपका गूगल सर्वर, जीमेल सर्वर या याहू सर्वर कैसे इस कैपेबल हो गया कि वो विदाउट ह्यूमन इंट्रैक्शन वो आपके ईमेल्स को डायरेक्टली स्पैम फोल्डर के अंदर ले जाता है, जो कि स्पैम ईमेल्स होते हैं। सो इसके बैकएंड के ऊपर कौन सा लर्निंग एल्गोरिदम काम कर रहे हैं, जो अभी हम लोगों ने पढ़े हैं, डिस्कस किए हैं, सुपरवाइज्ड, अनसुपरवाइज्ड या रीइंफोर्समेंट लर्निंग। सो कौन से एल्गोरिदम इन तीन स्नैरियोज के बैकएंड पे यूज़ होते हैं? सो इनके बारे में आप सोचेंगे और इनका आंसर आप कमेंट्स में करेंगे। सो ये आपके लिए एक क्विज है एट द एंड ऑफ दिस लेक्चर, एंड दैट्स इट फॉर टुडेज लेक्चर। सो थैंक यू।